अस्सलाम वालेकुम तलहा भाई, ये आपकी पिस्टल जो है ना रेडी हो गई है, तैयार हो गई है। ठीक है, ये आपका लाइसेंस नंबर भी ओके हो गया है। ठीक है ना, और सिर्फ सिंगल में रखा हुआ है। ठीक है, क्योंकि ये लाइसेंस के ऊपर है तो ये इसीलिए सिंगल रखा हुआ है। ठीक है, ये बैरल की क्रोम वगैरह देख ले, बिल्कुल ज़बरदस्त A+ क्वालिटी। अभी थोड़ी देर में जो है ना इसके ऊपर चेक फायर करूँगा, फिर आप चेक कर लेना। ठीक है, ये आप चेक करें।